Hello students, welcome back. Welcome to day one, session two. As we are targeting to write our exam in a wonderful manner, we are revising the key concepts of chapter number 8, human health and diseases. As we have already described, the weightage for this chapter happens to be around 9 to 10 marks out of 35, hence it is very important. In the previous part, we have seen different type of diseases and certain causal organism. In this part, we'll be talking about our body's ability to resist to these diseases. How our body resists or negates these diseases. Let us have a look at certain questions that is very important for board examination. A farmer while working on his farm was bitten by a poisonous snake. The worker in the farm immediately rushed him to the nearby health center. The doctor right away gave him an injection to save his life. What did the doctor inject and why? Explain. Must be a contextual one. Name and explain giving reason the type of immunity provided to the newborn by colostrum and vaccination. Name the type of antibody present in colostrum produced in response to allergen in human body. That means our body has got elaborate defense system. Next question, name the types of lymphoid organ, lymph nodes and thymus are. Explain the role played by them in causing immune response. Differentiate between innate immunity and acquired immunity. A diagram-based question, identify A, D, E, and F in diagram of an antibody molecule given here. This is the antibody molecule, also important for diagram portion. To which category of cells do B cells and T cells belong? How do they differ from each other with reference to the formation and response to antigen? This is another important aspect that you must consider. This diagram refers to the life cycle of HIV. AIDS is there in the syllabus. It's an important area where probability of asking long questions is also there. Observe the life cycle of HIV given in diagram and answer the following. Retroviruses have no DNA. However, the DNA of the infected host cell does possess viral DNA. How is it possible? Indicating about the life cycle. Name the group of viruses responsible for causing AIDS in human. Why are these viruses so named? You know these viruses are called a retrovirus, but why they're called as retrovirus? Yes, you are correct. You all are thinking right. List any two ways of transmission of HIV infections in human other than sexual contact. All human beings have cellular oncogenes, but only few suffer from cancer disease. Give reason. How is malignant tumor different from benign tumor? The next disease that we are going to study is cancer. So some question from the cancer, which are important for examination. Cancer is one of the most dreaded disease of humans. Explain contact inhibition and metastasis with respect to the disease. Name the group of genes which have been identified in normal cell that could lead to cancer and how do they do so? Name any two techniques which are useful to detect cancer of internal organ and why are cancer patients often given alpha interferon as a part of the treatment? These are certain questions that will give you the glimpse of information that you need to process in order to answer these questions. So let's begin. Second part, immunity or immunist. That means you would have read about somebody moves to a different country and there he cannot be executed or prosecuted, right? It is called as political immunity, right? So, agar immunity ki baat kare, to aap simple shabdon mein keh sakte hain, it's the ability of the body to fight harmful microorganisms or pathogens that invade in it. Yani ye kis pe lagu ho raha hai? Ye lagu hota hai biotic agents pe. Basically, jab aapki body mein aate hain, to aapki body ki ek defense system hai, which negates or mitigates their effect, right? Immune system produces antibodies or it can have cells that directly can deal with the harmful pathogen. Agar immunity ki types ki baat kare, to do tarah ki immunity aap ko yahan dhyan mein rakhna hai. Number one, innate immunity. Immunity which is present since birth. That means inherited from the parents, right? To do baat important hai. Present since birth and inherited from the parent. Second is acquired or adaptive immunity, which a person develops subsequently when it is exposed to the infection. Bachpan mein kaha jata tha, thoda bahut bahar khelna, mitti mein khelna acha hai, taki aapki immunity strong hoti hai.
अगर उनके टाइप्स की बात करें तो क्लियरली हमारी अंडरस्टैंडिंग बन चुकी है, दे आर टू टाइप, इननेट इम्यूनिटी जहां आपको बैरियर्स के रूप में चीजें देखने को मिलेंगी, और ये नॉन स्पेसिफिक होता है, इट इज नॉन स्पेसिफिक, इट ट्रीट्स एवरीथिंग इन द सेम यूनिक वे, वेयर एज अडैप्टिव इम्यूनिटी इट इज स्पेसिफिक, इट इज स्पेसिफिक बिकॉज लॉट ऑफ पैथोजेंस आर देयर विच वेरीज सो अकॉर्डिंगली. और ये अडैप्टिव इम्यूनिटी दो टाइप से हो सकती है, नेचुरल वेयर बाय वी कैन हैव पैसिव और एक्टिव इम्यूनिटी, इनकी बात हम वापस करेंगे आगे, या आर्टिफिशियल जब हमारे बॉडी में कुछ प्रिपेयर्ड एंटीबॉडीज डाली जाए तो उसे हम कहते हैं पैसिव इम्यूनिटी. और हमारी बॉडी अगर किसी पैथोजन के खिलाफ एंटीबॉडी बनाए तो उसे हम कहते हैं एक्टिव. अब छोटा सा एग्जाम्पल ले लीजिए, आप सभी ने वैक्सीनेशन लिया होगा, तो वैक्सीनेशन में प्रिपेयर्ड दीज आर एंटीबॉडीज, जब आपकी बॉडीज में बॉडी में वो इंजेक्ट की जाती हैं तो आपकी बॉडी उन माइक्रोब्स या पैथोजन के खिलाफ एंटीबॉडीज बनाती हैं, दैट्स एक्टिव इम्यूनिटी बट इट इज आर्टिफिशियल. और जैसे हमने क्वेश्चन में देखा था, अगर सांप काट ले तो उसके खिलाफ जो प्रोटीन देना है वो एंटीवेनम सेरम है, राइट, दैट इज इंजेक्टेड, राइट, दैट इज इंजेक्टेड. सो व्हाट इज दैट कॉल्ड एज, दैट इज पैसिव, द एंटीबॉडी इज ट्रांसफर्ड, प्रिपेयर्ड प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज आर ट्रांसफर्ड टू योर बॉडी. इननेट इम्यूनिटी की बात करते हैं, इननेट इम्यूनिटी हमारे डिफेंस सिस्टम का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है. और ये कैसा होगा, नॉन स्पेसिफिक, पहले भी मैंने कहा नॉन स्पेसिफिक, और इसमें बैरियर्स आपको देखने को मिलेंगे. ये चार तरह के बैरियर्स क्या क्या देखने को मिलेंगे, फिजिकल बैरियर, आप इसे डिफेंस यूनिट मान सकते हैं, स्किन, म्यूकस कोटिंग ऑफ एपिथेलियम ऑफ रेस्पिरेटरी एंड गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक एंड यूरिनरी ट्रैक. किसी भी ऑर्गेनिज्म को आपकी बॉडी में एंटर करने के लिए इन बैरियर से होकर गुजरना पड़ता है, तो पहले वहीं रोक दिए जाते हैं. सो फर्स्ट इज फिजिकल बैरियर, सेकंड इफ समहाउ दीज माइक्रोब्स इनवेड इनसाइड योर बॉडी, गेट इनसाइड समहाउ, तो उनका स्वागत करने के लिए कौन रहते हैं, फिजियोलॉजिकल बैरियर्स. जैसे अगर माउथ के थ्रू कोई पैथोजन बॉडी में गया तो स्टोमक में पाए जाने वाला हाइड्रोक्लोरिक एसिड, दैट इज टू एसिडिक टू किल एनीथिंग, राइट. आइज के थ्रू अगर कुछ जा रहा है, लाइसोजाइम इज देयर, saliva can also kill certain microbes. So ये सारी चीजें physiological barrier के रूप में, कई बार our body raises temperature to kill microbe, जिसे हम fever का नाम देते हैं. So that's again physiological barrier. If some microbe overcomes physical and physiological barrier, then it meets cellular barrier. There are some specific type of cells like PMNL, full form को अच्छे से पढ़ लीजिए, पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स, मोनोसाइट्स, न्यूट्रोफिल्स एंड मैक्रोफेजेस, जो इन पैथोजन को इनगल्फ करते हैं, फैगोसाइटोस कर लेते हैं, यानी अपने अंदर लेकर उनको डिस्ट्रॉय कर देते हैं और हमारी बॉडी को इन्फेक्शन से बचाती है. अगर इससे भी कोई बैरियर, इस बैरियर को भी पार कर गया, देन जनरली वायरसेस ऐसा करती हैं, इट ट्रांसेंड ऑल दिस बैरियर, फिजिकल, फिजियोलॉजिकल, सेलुलर. देन व्हाट हैपेंस, वायरस इन्फेक्टेड सेल प्रोड्यूसेस सम स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटीन जिनका नाम है इंटरफेरॉन्स, वो बाकी सेल्स को एक्टिवेट कर देती है, इट एक्टिवेट्स ऑल द अदर सेल्स, देयर बाय प्रिवेंटिंग आवर बॉडी फ्रॉम सब्सिक्वेंट इन्फेक्शन. सो इननेट इम्यूनिटी, फिजिकल बैरियर, फिजियोलॉजिकल बैरियर, सेलुलर बैरियर, साइटोकिन बैरियर, दीज आर फोर. यहाँ पे एक शॉर्ट क्वेश्चन आपको लिखने के लिए आ सकता है. अक्वायर्ड इम्यूनिटी और अडैप्टिव इम्यूनिटी की बात करते हैं. सो व्हाट इज हैपनिंग, इट इज पैथोजन स्पेसिफिक इम्यूनिटी, हमने बात की थी इननेट इम्यूनिटी की, वो नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी थी, और यहां पे हम बात करेंगे अक्वायर्ड या अडैप्टिव इम्यूनिटी की, इट इज पैथोजन स्पेसिफिक इम्यूनिटी. सो दैट मींस आवर बॉडी, देयर आर सम स्पेसिफिक सेल्स फॉर्म व्हिच हैज गॉट मेमोरी, मेमोरी फॉर दीज पैथोजन. जब भी वो पैथोजन को एनकाउंटर करेंगे, देन व्हाट विल हैपन, पहली बार अगर कोई पैथोजन आपकी बॉडी में आता है, सो सर्टन थिंग्स टेक्स प्लेस, उसकी मेमोरी रखी जाती है, उसके अलावा उनको पहचान कर उनके खिलाफ एंटीबॉडी बनाई जाती है. So this will take some time and the response will be low intensity. आप example ले लीजिए, आप किसी concept को पहली बार पढ़ रहे हैं, दोबारा आपसे सवाल पूछा जाए, क्या होगा, you'll be able to answer but not as good. दो तीन बार revise करके अगर आपसे दोबारा वही सवाल पूछा जाएगा, then what will happen, you'll be able to answer it better. इसलिए आपके कई सारे exams होते हैं, test होते हैं, pre-boards होते हैं, then you are writing your board exam. So number one, it is specific immunity, it is characterized by memory. First time the response is low
and that is called as primary response, or उसे amnestic भी लिखा गया, amnestic response. आप देखिए यहाँ पे इस graph में, if you can look around, see this graph, how the value is going, right? So it's primary response. अगर दूसरी बार second encounter अगर same pathogen आया है, तो आपकी body में पहले से क्या बन के रखा है? Memory is there. So what will happen? उसके खिलाफ antibody बनाने में समय कम लगेगा बिल्कुल, and it will be a high intensity secondary response, जिसे आप कहते हैं anamnestic. You see here out, second time the antibody count raises quickly in few number of days. यहाँ पे देखिए तकरीबन 20 दिन का वक्त लग गया, और यहाँ पे 5, 6, 7, 8 दिन तक ये उससे कहीं ज्यादा एंटीबॉडीज प्रोड्यूस कर पाए. तो ये है acquired immunity की खासियत. और acquired immunity को एक्सपेडाइट करने के लिए होगा 2 specific types of lymphocyte, B lymphocytes and T lymphocyte. आइए उनकी बात कर लेते हैं. ये खास lymphocytes, दो lymphocytes हैं जो आपको देखना है कि किस प्रकार से काम करते हैं, B cells and T cells. जैसा कि नाम है, B cells, they are matured in bone marrow. Actually, इन्हें डिस्कवर किया गया था बर्ड के एक lymphoid tissue, bursa of Fabricius से, but nevertheless, in other mammals, they mature in bone marrow. राइट, वहां से ये लिम्फ नोड में जाएंगे, वो एंटीजन स्पेसिफिक होंगे, और इनकी खासियत क्या होगी, ये एंटीबॉडीज बनाएंगे स्पेसिफिक टाइप ऑफ डिफेंस प्रोटीन. यानी बी सेल का काम क्या है, एंटीजन को बनाना, है ना, एंटीजन को बनाना. ऑन द कॉन्ट्ररी, अनदर टाइप ऑफ लिम्फोसाइट विच इज टी लिम्फोसाइट, दिस टी लिम्फोसाइट दे मैच्योर इन थाइमस ग्लैंड. और टी लिम्फोसाइट की भी कई सब क्लासेस होती हैं, हेल्पर टी सेल्स, किलर टी सेल्स, सप्रेसर टी सेल्स, मेमोरी टी सेल्स. मैंने बात की थी मेमोरी की, ये मेमोरी टी सेल्स मेमोरी रखेगा, और मेमोरी रखने के साथ साथ ये बी सेल को स्टिमुलेट करेगा, भाई चलिए आप इसके खिलाफ एंटीबॉडी बनाइए, और साथ में किलर टी सेल को बताएगा अब आपको सेल को डैमेज कर देना, डिस्ट्रॉय कर देना है. राइट, सो टी सेल्स एंड बी सेल्स, इन दोनों में खास बात क्या है, बी सेल प्रोड्यूसेस एंटीबॉडी. राइट, सो these antibodies are released in blood, humor, इसलिए इसे हम humoral immunity भी कहते हैं. On the other hand, T cells directly invades the cell and destroys it, right? So इसे हम लोग cell mediated immunity कहते हैं. B cell produces antibody mediated immunity, T cell produces cell mediated immunity. So ये B cells और T cells किस चीज के प्रकार है, they are the type of lymphocytes, a special type of WBC or white blood cell. Right, you can see in this carton here out what the B cell says, I attack invader outside the cells, and T cell says I attack infected cells. So aap is carton se dhyan mein rakhiyega. Ek yahan pe choti si baat add karna chahunga, organ transplantation is very very important, but normally when some foreign organ is inserted in a given body, body treats it as non self and it starts rejecting it, aur us rejection ko अंजाम देता है ये टी सेल्स. टी सेल्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर रिजेक्शन. राइट, लेट अस सी ह्यूमरल रिस्पॉन्स, यानी बी लिम्फोसाइट. बी लिम्फोसाइट क्या प्रोड्यूस करेगी, स्पेसिफिक टाइप ऑफ प्रोटीन जिसे आप कहते हैं एंटीबॉडीज या इम्यूनोग्लोबुलिंस. राइट, और इम्यूनोग्लोबुलिन की कई जनरल प्रकार होती है, IgA, IgD, IgE, IgM and IgG. IgG इज इम्यूनोग्लोबुलिन G, गामा चेन. एक्चुअली ये अल्फा, डेल्टा, एप्सिलॉन, म्यू और गामा चेन्स की वजह से है. दैट्स अ सेपरेट इशू, वी कैन डिस्कस इन सम अदर एनरिचमेंट क्लास. एट द मोमेंट लेट अस सी एट द डायग्राम ऑफ द एंटीबॉडी. अगर एंटीबॉडी की बात करें, आईजीजी को ये रिप्रेजेंट करते, दिस इज रिप्रेजेंटिंग जनरल स्ट्रक्चर ऑफ एंटीबॉडी आईजीजी. तो आप इस डायग्राम को बहुत ध्यान से समझ लीजिए, इट इज मेड अप ऑफ टू लाइट चेन. देखिए ये दो लाइट चेन है, राइट, और साथ में दो हेवी चेन. तो इसको हम लोग H2L2 के फॉर्मूला से इंडिकेट कर सकते हैं, दो हेवी चेन और दो लाइट चेन. अब ये लाइट चेन हेवी चेन से जुड़े हुए हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड से, दोनों हेवी चेन आपस में जुड़े हुए हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड से, प्लस आपस में भी कई इंट्रा रीजन डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हैं. यहाँ पे कुल मिला के 16 डाइसल्फाइड बॉन्ड आपको देखने को मिलेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, and 16. Right? तो इनको ध्यान से रखिए. और generally इससे नीचे का part
इस पार्ट से नीचे का पार्ट आईजीजी में सभी में सेम रहता है, उसे हम कहते हैं कांस्टेंट रीजन। और चूंकि ये स्पेसिफिक होता है एंटीबॉडीज के लिए, एंटीजन के लिए, इसलिए यहाँ साइट एंटीजन बाइंडिंग साइट होगा एंड दिस इज कॉल्ड अ वेरिएबल रीजन, राइट। ध्यान में रख लीजिए, एंटीजन का डायग्राम बनाना आना चाहिए एंड लेबलिंग, सो यू कैन सॉल्व लॉट ऑफ क्वेश्चंस बेस्ड ऑन योर एबिलिटी टू मेक डायग्राम। मस्ट प्रैक्टिस, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। नाउ वी टॉक अबाउट सेल्फ मेडिएटेड इम्यूनिटी। यहाँ पे कौन सा सेल काम करेगा? टी लिम्फोसाइट काम करेगा, राइट। सो हियर एंटीबॉडीज आर नॉट डायरेक्टली इन्वॉल्व, राइट। सो ये टी लिम्फोसाइट्स को एक्टिवेट करेंगी, ठीक है, और उससे क्या होगा, पूरा सेल जिसे डिस्ट्रॉय करना है, लिम्फोसाइट उससे जुड़ेंगी और उसको पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर देगी, राइट। क्योंकि बॉडी के पास एक खास एबिलिटी है टू डिफरेंशिएट बिटवीन सेल्फ एंड नॉन सेल्फ, व्हाट इज सेल्फ एंड व्हाट इज नॉन सेल्फ। इसी पर बेस्ड कोई भी चीजें बाहर से अगर आती हैं, चाहे वो कोई ऑर्गन ही क्यों ना हो, तो बॉडी उसे नॉन सेल्फ मानती है। बट खास बात, उस ऑर्गन में ब्लड कनेक्शन होना चाहिए। अगर रेटिना किसी का ट्रांसप्लांट कर दिया जाए तो वहां पे, या कॉर्निया ट्रांसप्लांट की जाए तो वहां पे थोड़ी सी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। और यही कारण है कि व्हेनेवर एन ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन टेक्स प्लेस, डॉक्टर गिव्स अस स्पेसिफिक ड्रग कॉल्ड एज इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग। चैप्टर नंबर 10 में हम पढ़ेंगे ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, जो एक खास प्रकार का इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग मॉलिक्यूल रिलीज करता है, साइक्लोस्पोरिन ए, राइट। सो इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग लिया जाता है ट्रांसप्लांटेशन के बाद टू सप्रेस द एक्टिविटी ऑफ टी लिम्फोसाइट्स, अदरवाइज इट लीड टू रिजेक्शन। नाउ लेट अस सी हियर आउट द वेरी इंपॉर्टेंट डिफरेंस बिटवीन एक्टिव इम्यूनिटी एंड पैसिव इम्यूनिटी। ये सवाल अक्सर पूछा जाता है कि भाई एक्टिव इम्यूनिटी क्या होगा, द होस्ट इज एक्सपोज टू द एंटीजन्स और माइक्रोब्स और पैथोजन, चाहे वो लिविंग हो डेड हो, है ना, एंड देन एंटीबॉडीज आर प्रोड्यूस्ड बाय आवर बॉडी, राइट। सो दिस इज इफेक्टिव आफ्टर लैग पीरियड, दैट मींस जैसे आपको वैक्सीनेशंस मिले हैं, कोविड के वैक्सीनेशन, तो कहा थोड़े दिन बाद वो काम करने शुरू करेंगे। व्हाई? आवर बॉडी विल प्रोड्यूस एंटीबॉडीज आफ्टर अ गिवन पीरियड ऑफ टाइम। मेमोरी सेल्स आर प्रोड्यूस्ड व्हिच कैन प्रोड्यूस स्ट्रॉन्गर रिस्पॉन्स अगली बार। तो अब पहली बार जो रिस्पॉन्स होगा वो कैसा होगा? स्लो होगा, क्या कहेंगे उसे? एमनेस्टिक। और अगली बार अगर सबसिक्वेंट रिस्पॉन्स होगा वो क्या होगा? फास्ट होगा, क्या कहेंगे उसे? एनामनेस्टिक रिस्पॉन्स। तो वैक्सीनेशंस आर द एग्जांपल, राइट। ओके, पैसिव इम्यूनिटी। अब पैसिव इम्यूनिटी में देखिए, प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज आर इंजेक्टेड इनसाइड आवर बॉडी, राइट। अगर आपके बॉडी में सांप ने आपको काट लिया है या फिर टेटनस रोड एक्सीडेंट हो गया है, तो ऐसे में डॉक्टर के नॉट वेट फॉर योर बॉडी टू मेक एंटीबॉडीज। प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज आर इंजेक्टेड इनसाइड योर बॉडीज, राइट। एटीटी, एंटी टेटनस टॉक्सिन, राइट। और स्नेक बाइट में हम लोग देते हैं, और बर्थ के बाद मदर फीड्स द बेबी विथ मिल्क। फर्स्ट मिल्क कंटेन्स इम्यूनोग्लोबुलिन ए, IgA, राइट। ये ध्यान रखिएगा, IgA इज प्रोड्यूस इन कोलोस्ट्रम और वो बहुत ज्यादा मात्रा में होती है, इसलिए बच्चे को इम्यूनिटी देती है। तो आप देखें, एक्टिव इम्यूनिटी को भी दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी, जब आप नेचुरली एक्सपोज होते हैं किसी पैथोजन से, आपकी बॉडी उससे इंटरेक्ट करती है और क्या बनाती है? एंटीबॉडीज बनाती है, करेक्ट। बट ऑन द अदर हैंड वैक्सीनेशंस, अच्छा, भारत की जो वैक्सीनेशन ड्राइव है, क्या नाम है उसका? मिशन इंद्रधनुष, याद रखिएगा। सम जनरल नॉलेज शुड ऑल्सो बी एनहांस। वैक्सीनेशन पैसिव इम्यूनिटी में देखिए, नेचुरल इम्यूनिटी मैटरनल एंटीबॉडीज जो बर्थ से पहले थ्रू प्लेसेंटा फीटस में गई और बर्थ के बाद में थ्रू फर्स्ट मिल्क और कोलोस्ट्रम इट इज गिवन टू द चाइल्ड, राइट। और आर्टिफिशियल में जब हम प्रिपेयर्ड एंटीबॉडीज इंजेक्ट करते हैं या इन्फ्यूज करते हैं, राइट। एंटी वेनम सेरम, ये भी एक तरह का एंटीबॉडी है। सो एक्टिव एंड पैसिव इम्यूनिटी, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए, सो दीज आर द टाइप्स ऑफ एक्वायर्ड इम्यूनिटी। खास बात, स्पेसिफिक, स्पेसिफिसिटी, ये अडैप्टिव इम्यूनिटी की सबसे खास बात है। अच्छा, एक छोटा सा शब्द कहते हैं अक्सर कि मुझे भाई ग्रीन वेजिटेबल से एलर्जी है। क्या मतलब? जब भी आपके सामने प्लेट में ग्रीन वेजिटेबल्स आती है, जनरली, हालांकि अच्छी बात नहीं है, यू रिएक्ट। सेम थिंग हैपेंस विद आवर बॉडी,
our immune system also gives exaggerated response to certain antigens. कई बार पॉलन के कारण कुछ जानवरों को आप जैसे कुत्ते बिल्ली हैं उनको अगर छूते हैं तो उनके डैंडर से ही भी आपको एलर्जी हो सकती है, पॉलन से आपको एलर्जी हो सकती है, राइट? सो दैट कैन बी डेंजरस, योर बॉडी रिस्पॉन्ड्स. और एक खास तरह की एंटीबॉडी यहाँ प्रोड्यूस होती है, IgE. अब देखिए कोलेस्ट्रॉल में कौन सी एंटीबॉडी थी, IgA, और एलर्जी के केस में आपकी बॉडी कौन सी एंटीबॉडी प्रोड्यूस करती है, IgE. दोनों में ध्यान रख लीजिए, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है. और जब एलर्जी हो जाए तो क्या सिम्टम्स हैं, नाक का बहना, बार बार छींक आना, स्नीजिंग, वाटरी आईज, रनिंग नोज, रैशेस, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, समटाइम एस्थमा, ऑल्सो रेस्पिरेटरी डिजीज. इसीलिए आप देखते हैं गर्मियों के समय में जब लोग जाते हैं तो दे कवर देयर माउथ विद सम क्लोथ, और मे बी अभी मास्क लगाने का प्रचलन है, दैट्स गुड ऑल्सो. एंड वेन एलर्जी टेक्स प्लेस, क्यों ऐसा होता है, आपके एरियोलर टिश्यू में कुछ सेल्स होते हैं जिनका नाम है मास्ट सेल्स, दे प्रोड्यूस सम केमिकल जिसका नाम है हिस्टामिन. बिकॉज ऑफ हिस्टामिन और सेरोटोनिन योर बॉडी प्रोड्यूसेस IgE और ये पूरी रिएक्शन होती है. तो इसके लिए फिर तरीका क्या है, व्हाट इज द रेमेडी फॉर दिस, ड्रग्स लाइक एंटीहिस्टामिन. आपने एविल का नाम सुना होगा, एविल टैबलेट, कभी भी कुछ ऐसा रैश होता है एविल दे दिया जाता है. Adrenaline and steroids, they quickly reduce the symptom of allergy. तो याद रखिएगा, allergen क्या होते हैं, वो substance जो allergy cause करते हैं, right? Pollen, dust, mite, dander, ये सारे allergen हो सकते हैं. ये देखिए allergy की स्थिति में ऐसी स्थिति देखने को मिल सकती है. Now, normally जो defense है वो आपकी security के लिए है, लेकिन क्या हो अगर वही defense आपके खिलाफ काम करना शुरू कर दे. Same thing happens. Sometime due to genetic and other unknown reason, our body attacks self cells. जो उसकी ability थी differentiate करने की self और non-self में वो compromise हो गई और the defense components attacks our own cell and that is called as autoimmunity. और ऐसे disease का नाम है autoimmune disease. As for example, rheumatoid arthritis. कुछ और examples हैं, systemic lupus erythematosus. अब देखिए किस प्रकार से रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, द बोन्स आर डिफॉर्म्ड, राइट, इरोजन ऑफ बोन टेक प्लेस एंड बोन डिस्प्लेसमेंट टेक्स प्लेस बिकॉज द टी सेल्स दैट एक्ट्स अगेंस्ट सेल्फ. अब हम जरा एक बार ऑर्गेनाइजेशन ऑफ योर डिफेंस सिस्टम को देख लें, आपकी बॉडी में इम्यून सिस्टम में क्या क्या चीजें हैं. बेसिकली कुछ ऑर्गन्स हैं जो लिम्फोसाइट्स को बनाती हैं, मैच्योर करती हैं और उनको एक्ट करने के लिए जगह देती हैं, उनको हम लोग लिम्फोइड ऑर्गन्स कहते हैं, राइट? सो इट हैज गॉट लिम्फोइड ऑर्गन्स, सेल्स एंड सॉल्युबल मॉलिक्यूल्स आर एंटीबॉडीज. तो क्या क्या चीजें हैं जो उसे ट्रैप करती है, म्यूकस मेम्ब्रेन है, लिम्फेटिक वेसल है, थाइमस है, स्किन है, बोन मैरो है, लिम्फेटिक वेसल, स्प्लीन, लिम्फ नोड एंड टॉन्सिल. दे प्ले रोल इन एलर्जिक रिएक्शन, ऑटोइम्यून डिजीज एंड ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन. तो हम एक एक करके लिम्फोइड ऑर्गन को देखेंगे. लिम्फोइड ऑर्गन्स आर ऑफ टू टाइप्स. क्विकली एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है. लिम्फोइड ऑर्गन दो प्रकार की हो सकती है. प्राइमरी लिम्फोइड ऑर्गन कौन सी होती है, जहां पे जिस स्पेशल सेल्स टी सेल्स एंड बी सेल्स दे आर प्रोड्यूस एंड मेच्योर्ड, दे आर मेच्योर्ड और सेंसिटाइज. और सेकेंडरी लिम्फोइड ऑर्गन वो ऑर्गन्स होती है जहां पे ये जो टी सेल्स और बी सेल्स हैं they interact and gets functional capability. Lymph node, spleen, tonsil in key examples. So let's to primary lymphoid organ, those organs where origin and or maturation of lymphocyte occurs. Bone marrow and thymus, maine kaha tha B lymphocyte and T lymphocyte, where immature lymphocyte differentiate into antigen sensitive lymphocyte. Is baat ko dhyan se rakh lijiye. क्या होगा यहाँ पे, एंटीजन लिम्फोसाइट सेंसिटिव लिम्फोसाइट में कन्वर्ट हो जाएंगे. थाइमस इज अ लार्ज, इट्स अ लार्ज ग्लैंड थाइमस बर्थ के समय में, लेकिन धीरे धीरे इसकी साइज छोटी होती चली जाती है एंड व्हेन यू रीच द साइज ऑफ प्यूबर्टी इट इज वेरी वेरी स्मॉल. इसलिए टी लिम्फोसाइट बर्थ के बाद जो बनती है उनकी हमारी बॉडी में उनकी संख्या उतनी ही रह जाती है. सेकेंडरी लिम्फोइड ऑर्गन्स वेयर मैच्योर लिम्फोसाइट माइग्रेट, राइट, एंड दे बिकम इफेक्टर सेल्स. वहां वो लड़ाई करते हैं किनके साथ में, एंटीजन के साथ में.
spleen, lymph node, tonsil, Peyer's patch of the small intestine, appendix, and MALT. MALT stands for mucosal associated lymphoid tissue. So, ye secondary lymphoid organs hai. Ek-ek karke inko dekhen. Spleen ko dekhte hain. We are looking at the secondary lymphoid organs. Bean separate organ hai. Isme lymphocytes aur phagocytes hote hain. Aur spleen ko hum log kehte hain graveyard of RBC bhi kehte hain. Hai na? Lymph nodes, they are small solid structure. Lymphatic system mein aapko bahut ayat se milenge. They trap microorganism. Isliye aksar dekhte hain jab koi infection hota hai to aapki jo lymph nodes hai wo swell ho jati hain. Dard hota hai wahan pe fever ke sath sath. That is the reason because microorganisms are trapped aur wahan pe jo lymphocytes hain un pe act karti hain, unko neutralize kar deti hain. MALT jo major tracts hai, chahe respiratory tract ho, digestive tract ho, urinogenital tract ho, wahan pe ye specialized tissues maujood hote hain jinhe aap kehte hain MALT mucosal associated lymphoid tissue. 50% of the lymphoid tissue is MALT, so you should be able to differentiate between the different types of secondary lymphoid. Oh, it has been a marathon class, and now we talk about a disease. Do disease ki main baat karni hai quickly. Ek AIDS, HIV AIDS. It is caused by human immunodeficiency virus. Quickly hum inki baat kar lete hain. World AIDS Day kab manaya jata hai? December 1st. So AIDS stands for acquired immunodeficiency syndrome. Acquired kyunki ye lifetime mein acquire hota hai. Immunodeficiency because it causes deficiency in the immune system. It hampers the immune system. Syndrome, it is not a single symptom. It is a group of symptoms and causes HIV, human immunodeficiency virus. ये एक retrovirus है. अब यहाँ एक सवाल पूछा जाता है. ये कौन से क्लास का वायरस है? Retrovirus यानी इनका genetic material कौन सा है? इनका genetic material है RNA. RNA से they make DNA, right? तो generally DNA से RNA बनने के process को हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन. इस केस में हम कहेंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, राइट? सो इनके पास एक प्रोटीन एनवेलप है जिसमें आरएनए मौजूद है और एज अ जेनेटिक मटेरियल. एंड एड्स का पहला केस रिपोर्ट हुआ था 1981 में यूएसए में. ट्रांसमिट कैसे होते हैं? ट्रांसमिट के चार इंपॉर्टेंट कारण ध्यान में रख लीजिए. पहला, अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स. आपकी बॉडी फ्लूइड मिक्स होने के कारण ये एड्स ट्रांसमिट होती है. Sharing needles with infected person. अगर needles हैं, जैसे drug users needle use करते हैं, एक ही needle कई लोग use करते हैं, तो उनके होने की संभावना बहुत ज्यादा है. From infected mother to child, वहां भी there is a transfusion of body fluid and infected blood product. अगर blood properly screened नहीं है तो वहां भी transmission होने के खतरा है. यानी who are at the risk? Risk वाले कौन कौन से, इनको risk है HIV होने का? Number one, जिनके multiple sexual partners हैं. So बनिए वफादार, रहिए समझदार. ड्रग एडिक्ट्स जो इंटरवेंस ड्रग्स लेते हैं, जिनको बार बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत होती है. जो किडनी फेलियर वाले पेशेंट्स होते हैं, उनको ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत पड़ती है. डायलिसिस मशीन का इस्तेमाल होता है तो उनको ये होने के चांसेस ज्यादा होते हैं. और चिल्ड्रन बॉर्न टू एन इन्फेक्टेड मदर, इनके केस में आप देखेंगे. बट यहाँ इंपॉर्टेंट है ये समझना भी, यहाँ से सोशियोलॉजिकल क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, अवेयरनेस लेवल के क्वेश्चन. एड्स पेशेंट को कैसा ट्रीट करना चाहिए? पता लगे किसी को एड्स है तो डोंट डिस्क्रिमिनेट, क्योंकि इंसेक्ट के मच्छर के काटने से एड्स नहीं होता है, टॉयलेट शेयर करने से एड्स नहीं होता है, किसिंग से एड्स नहीं होता है, साथ में खाना खाने से एड्स नहीं होता है, हाथ मिलाने से एड्स नहीं होता है, गले मिलने से एड्स नहीं होता है. एड्स इतनी खतरनाक है कि हो भी जाए तो सीधे आपको पता नहीं चलता है. करीबन 5 से 10 साल 15 साल का वक्त लग सकता है सिम्टम्स को अपीयर होने के लिए. इसको हम कहते हैं विंडो पीरियड. और ये विंडो पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके इम्यून सिस्टम को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर देता है. लेट अस सी हाउ दिस रेट्रोवायरस एक्ट्स. ये रेट्रोवायरस का एक जनरल रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे देखिए, आपके एनसीईआरटी में डायग्राम आपको जरूर देखने को मिलेगा. रेट्रोवायरस, इसके पास एक प्रोटीन कोट है प्लस एक आरएनए है और साथ में कुछ एंजाइम्स हैं. दीज एंजाइम्स, टू एंजाइम्स आर इंपॉर्टेंट. वन इज रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंड अदर इज इंटीग्रेज. ये क्या करता है? जब ये वायरस नॉर्मल सेल को इन्फेक्ट करता है, राइट, दीज सेल्स आर जनरली मैक्रोफेजेस. मैक्रोफेजेस और टी लिम्फोसाइट्स, हेल्पर टी सेल्स, उनको इन्फेक्ट करता है. अब वायरल आरएनए इंट्रोड्यूस हो गया कहां पे? सेल के अंदर में. साथ में एंजाइम भी चले गए, राइट? वायरल पार्टिकल्स आर सेंड इनसाइड. अब रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज से वायरल डीएनए बना और ये वायरल डीएनए होस्ट की जीनोम में इनकॉर्पोरेट करने का काम किया इंटीग्रेज ने.
Now, the host DNA is able to produce many copies of the RNA or protein code. और ये बन गए बहुत सारे वायरस. सो दिस इज द लाइफ साइकिल. एंड नाउ ये सेल बर्स्ट करेगा और धीरे धीरे जो न्यू वायरस पार्टिकल्स हैं दे विल इन्फेक्ट द न्यू सेल्स. दिस इज हाउ द लाइफ साइकिल गोज. सो वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसे बनाकर देखें. आप देखिए यहां पे मैंने एक फ्लो चार्ट की तरह बनाया है. HIV enters the body of a person. कैसे? Through some fluid, right? It enters into the macrophages. Macrophages को हम लोग HIV factory भी कहते हैं. Helper T cells, macrophages, इनको infect करेंगे. उसके बाद RNA is replicated to form viral DNA. कौन सा enzyme काम करेगा? Reverse transcriptase. Now integration of the viral DNA to host cell. Integrase काम करेगा. Then we have got infected cells that produces virus particle. और ये virus particle will attack T lymphocyte, helper T cells in the blood. Thereby, virus continues to replicate in the body and produces many copies of viral progenies. And the person, so number of helper T lymphocyte, what will happen? धीरे धीरे उनकी संख्या कमती चली जाएगी. And that number goes very low. Right? So this can be attributed. ये flow chart आप ध्यान से देखिए या इसको ध्यान से समझिए ताकि आप HIV के लाइफ साइकिल को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर ले. दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फॉर यू टू मेक द डायग्राम. दो बार तीन बार प्रैक्टिस कीजिए और ये NCERT में बना डायग्राम है. सो ट्राई टू मेक दिस डायग्राम ओनली इन द आंसर शीट. एंड अल्टीमेटली इम्यून सिस्टम आपकी वीक हो जाती है. तो बेसिकली इनके सिम्टम्स क्या देखने को मिलेंगे? फीवर, डायरिया, वेट लॉस. वेट लॉस इज वेरी वेरी सडन. डिक्रीज इन द नंबर ऑफ हेल्पर टी लिम्फोसाइट. HIV infected person को बहुत सारी दूसरी बीमारी हो जाती है क्योंकि इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाएगा तो पर्सन डज नॉट डाई ऑफ द सेम डिजीज. रादर अदर डिजीजेस आल्सो इंपैक्ट द पर्सन एंड द पर्सन कॉन्ट्रैक्ट्स मेनी डिसऑर्डर्स. इनको डायग्नोस करने का तरीका पॉलीमरेज चेन रिएक्शन PCR से हम यूज करते हैं. बेसिकली पॉलीमरेज चेन रिएक्शन से वायरल DNA का पता लग जाता है. ELISA टेस्ट एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट है और ये कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं है. कंफर्मेटरी टेस्ट के लिए हम वेस्टर्न ब्लॉटिंग टेस्ट यूज करते हैं. ट्रीटमेंट क्या है? एंटी वायरल ड्रग्स, दे आर पार्शियली इफेक्टिव. इस पूरी थेरेपी को हम कहते हैं ART, एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी. सो क्या कहते हैं यहाँ? प्रिवेंशन ही एक तरीका है, राइट? एड्स हैज नो क्योर, प्रिवेंशन इज द बेस्ट ऑप्शन. और हमारे देश में जो ऑर्गेनाइजेशन काम करती है एड्स के खिलाफ अवेयरनेस लाने के लिए, दैट्स द नेम इज NACO, नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन. और बहुत सारे एनजीओ के साथ मिलकर बहुत सारे प्रोग्राम चलाती है. एंड यू कैन फाइंड हियर आउट उल्टा लाल रिबन, इन्वर्टेड रेड रिबन, दैट इज अ सिंबल ऑफ ये एड्स जो है आपको NACO का ये सिंबल है. तो ये बहुत ध्यान रखना है. एंड व्हाट स्टेप्स कैन बी टेकन अप? वर्ल्ड एड्स डे 1 दिसंबर को मनाया जाता है. ब्लड ट्रांसफ्यूजन को सेफ बनाया, ब्लड हैज टू बी स्क्रीन प्रॉपरली. डिस्पोजेबल नीडल्स एंड सिरिंजेस should be used in the public and private hospital and clinics. Free distribution of condoms and controlling drug abuse. Don't keep multiple partner. Advocating safe sex and promoting regular checkup of HIV susceptible. Or jo young ages hai, that is very, very susceptible to such thing. Ek baar quickly yahan pe aap dekh lijiye flow diagram se, cause HIV. Retrovirus, detection through PCR, ELISA, Western blotting. Symptoms kya ho sakte? Fever, diarrhea, weight loss. And other symptoms caused by other infections. Transmission, sexual contact, transfusion of blood, sharing infected needles, infected mother to child. And prevention, use of sterile needle, surgical instruments, syringes, protected sex, counseling before and after the test. And NACO has started a number of other programs. Right? AEP is also launched at the school level to sensitize students about the AIDS and its consequences. Now let's move to another disorder, cancer. We are revising it quickly and crisply so that we can write well in the examination. So, jaise humne dekha World AIDS Day, December 1, waise World Cancer Day, February 4th. Ab ye cancer, it is uncontrolled growth of a cell. Normally, hota kya hai? Agar kisi jagah koi cell grow kar raha hai, to jab wo cell grow karke us space ko fill kar deta hai, yani all the boundaries are in contact, then what will happen? The cell will stop dividing. The cell will stop dividing. And this is called as contact inhibition. But cancer cell mein ye ability khatam ho jati hai. So they keep dividing. And when they keep dividing, they form lump of cells, jise aap kehte hain tumor.
right? So cancerous cell lack the property of contact inhibition, right? So this is important for you. What is contact inhibition? अब tumors जो बनेंगी वो दो प्रकार के tumors आपको देखने को मिल सकती है, एक benign जो कि non cancerous होती है, जहां पे बनेंगी वहीं पे रहेंगी आपकी body में, they are not spread. But on the other hand, there are some tumors which are malignant. They are mass of proliferating neoplastic cells. ऐसे cells जो उस ट्यूमर से टूट कर और जाते हैं आगे और ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू नए जगह पे नई कैंसरस कॉलोनीज बनाते हैं. दे आर वेरी वेरी डेंजरस और इसे हम कहते हैं मेटास्टासिस, स्प्रेड ऑफ कैंसर सेल फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द बॉडी टू अनदर, दैट इज कॉल्ड एज मेटास्टासिस. सो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और मेटास्टैटिक स्टेज इज वेरी वेरी डेंजरस, अगर डिटेक्शन हो जाए तो कैंसर को क्योर करना आसान होता है. कॉज ऑफ कैंसर की बात कर लेते हैं, क्या क्या कॉज होते हैं. जो चीजें कैंसर कॉज करती हैं, जो भी चीजें हैं, उन्हें हम कहते हैं कार्सिनोजन, कार्सिनोजेंस, राइट? इट कैन बी फिजिकल, इट कैन बी केमिकल, इट कैन बी बायोलॉजिकल एजेंट्स, दे आर कार्सिनोजेंस. रेडिएशन, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू कीप रेडिएशन. अब प्रेग्नेंट लेडी को अक्सर कहा जाता है कि एक्सरे वगैरह से बचें. बेसिकली आयनाइजिंग रेडिएशन, नॉन आयनाइजिंग रेडिएशन, दोनों तरह के रेडिएशन से कैंसर होने की संभावनाएं ज्यादा होती है. ओजोन में जो होल है, अगर उस होल की बात करें तो बिकॉज ऑफ दिस होल the UV rays are coming onto the earth and that causes cancer. Chemicals, chemical present in tobacco causes major cause of lung cancer. Saath hi saath, aapne padha tha chapter number 6 mein, basically, jab hum DNA ko stain karte hain, what is that? Ethidium bromide, that is also carcinogenic. And biological agent mein, there are some cancer-causing virus, inko oncogenic virus kehte hain, and they contain some genes called as viral oncogene. उनके अलावा आपकी बॉडी में हर सेल्स में कुछ खास जीन्स होती है, इनको मतलब प्रोटो ऑंको जीन्स कहते हैं. दीज जीन्स आर प्रेजेंट बट इनएक्टिवेटेड कंडीशन. रेडिएशन हो, केमिकल्स हो या वायरस हो, ये करती क्या है, इन खास तरह के प्रोटो ऑंको जीन्स को एक्टिवेट कर देती हैं एंड मेक्स द सेल कैंसरस. यानी ये सेल स्टॉप सिग्नल भूल जाता है एंड कीप्स ऑन डिवाइडिंग, राइट? तो नॉर्मली जो क्वेश्चन पूछा जाता है, ऑल सेल हैज गॉट प्रोटो ऑंको जीन्स but all does not become cancerous. Why? They need to be activated. Activation radiation se ho sakta hai, chemical se ho sakta hai, ya viruses se ho sakte hain. So keep in mind, cancer can be detected by biopsy and histopathological studies. Biopsy, aapke body se tissue ka ek section nikala jayega aur use microscope mein check kiya jayega, hai na? Bone marrow test, jisse pata chale ki aapke agar increased cell count hai, usse pata chal jata hai. Internal organ mein agar cancer ho to kaise pata karenge? X-rays superficially दे सकता है, CT scan, computerized tomography scanning and MRI, magnetic resonance and imaging, ये internal organs के three dimensional images आपको बताएंगे कि वहाँ पे cancer है या नहीं है. Sometimes it is too early to detect, so उस केस में antibodies, जो cancer के खिलाफ antibodies बनती हैं, वो आपको बताएंगी basically अगर present है क्या AIDS है या नहीं, sorry आपको cancer है या नहीं है. So use of antibodies against cancer. एंड मॉलिकुलर टेक्नोलॉजी के दूसरे ब्रांचेस को भी हम यूज कर सकते हैं ये पता करने के लिए कि आपको कैंसर है या नहीं है. तो कुल मिला के ब्लड एंड बोन मैरो टेस्ट, बायोप्सी, हिस्टोपैथोलॉजिकल टेस्ट, रेडियोग्राफी, सीटी स्कैन, एमआरआई, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज एंड मॉलिकुलर बायोलॉजी टेक्निक्स, दीज आर इंपॉर्टेंट इन डिटेक्शन ऑफ कैंसर. यहाँ पे आपसे सवाल पूछा गया था इंटरनल ऑर्गन के कैंसर को डिटेक्ट करने के लिए क्या है. So you will write CT scan, MRI and X-rays, right? Treatment of cancer. Cancer का treatment, it's very very difficult and costly also. इसके लिए कई different approaches हैं, जैसे surgery, removal of cancerous tissue, radiation therapy, tumor cells को irradiate किया जाता है. They are irradiated lethally using certain radioactive element, technetium 99 जैसा example ले लीजिए. सो नॉर्मली कोशिश की जाती है कि सराउंडिंग टिश्यू डैमेज ना हो, बट इट डज नॉट हैपन. सम टिश्यूज आर आल्सो डैमेज. सम कीमोथेरेपी ड्रग्स आर आल्सो यूज्ड, बट इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट हैं. आप देखेंगे अक्सर जो कैंसरस पेशेंट हैं, जो ट्रीटमेंट लेते हैं, उनमें बहुत सारे साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, हेयर लॉस, एनीमिया, ये सारे आपको देखने को मिलेंगे. इम्यूनोथेरेपी, जो पेशेंट्स हैं उनको अल्फा इंटरफेरॉन दिया जाता है. अब ये होता क्या है, दीज आर बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर. आपकी इम्यून सिस्टम नॉर्मली कैंसर सेल को डिटेक्ट नहीं कर पाती है, और जैसे ही आप अल्फा इंटरफेरॉन देते हैं, योर बॉडी गेट्स एक्टिवेटेड, इम्यून सिस्टम गेट्स एक्टिवेटेड,
and they detect the cells, cancerous cells, and start damaging them. So most of the cancers are treated by active combination of surgery, radiotherapy, and chemotherapy. So इनका ध्यान रखिए. ये था कैंसर. कैंसर को अगर हम एक नटसेल में देखने की कोशिश करें तो कॉजिंग्स जो क्या है जो कैंसर कॉज करता है, आयनाइजिंग रेडिएशंस, केमिकल्स, वायरसेस, और इट कैन बी हेरिडिटरी आल्सो. इट कैन डिटेक्टेड बाय बायोप्सी, हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज, सीटी स्कैन, एमआरआई एटसेट्रा. और ट्रीटमेंट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ सर्जरी, रेडिएशन एंड कीमोथेरेपी, एंटीबॉडी थेरेपी, अल्फा इंटरफेरॉन्स एंड ऑल. दिस वॉज अ क्विक रिकैप ऑफ योर पोर्शन दैट डील्स विद our organization of immune system and two important diseases, AIDS and cancer. So I'm very sure you all will take up now the paper that follows and take a crisp test and assess yourself. And maybe after 2 hours or more, I'll be issuing the third and final part, that is drug abuse. Right. So till then, keep reading and keep preparing.